हेलो व्यूअर्स, नमस्ते। सर्दियाँ आते ही जो आपको सबसे अच्छा लगता है वो है धूप। जब भी आप हेयर वॉश करते हैं तो आप पता ही नहीं चलता कि हम ना जाने कितने घंटे धूप में बैठे रहते हैं बाल सुखाने में। सर्दियों की कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो हमें बेहद परेशान करती हैं, जैसे कि सर्दी जुकाम होना। तो आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के बारे में। जी हाँ। और बात करते करते आप देख सकते हैं कि मैं कहाँ पर बैठी हुई हूँ अभी। सर्दी आते ही जो सबसे कॉमन समस्या होती है वो है सर्दी जुकाम की। तो सबसे बेस्ट रेमेडीज की अगर हम बात करें, जो हमारी दादी माँ के नुस्खे हैं उनकी अगर हम बात करें, तो मेरे दिमाग में जो सबसे पहली चीज़ होती है जब भी मुझे सर्दी जुकाम लगता है वो है जिंजर हनी। 1 टेबलस्पून हनी में कुछ ड्रॉप्स जिंजर के आपको लेने हैं। उसे ग्राइंड कर लीजिए या फिर उसे क्रश कर लीजिए क्रशर में। और कुछ ड्रॉप्स जिंजर के आपको लेने हैं और हनी लेनी है। बस ये सबसे अच्छा है सर्दियों के लिए। इसके अलावा वी कैन ऑल्सो यूज हल्दी वाला मिल्क। 1.5 tablespoon of haldi we need to add in a glass full of milk and boil it and have it. That's also best and simple remedy that we all can use. इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं which also we can add, जैसे कि आप भाप ले सकते हो। स्टीम इज ऑल्सो वेरी इम्पोर्टेंट। वो तो वैसे भी यूजुअली महीने में एक आध बार हमें लेनी चाहिए, विच हेल्प्स आवर स्किन टू मेक इट मोर फ्लॉलेस एंड यू नो शाइनियर। So these are the basic remedies that we all can use in our day to day life, क्योंकि हमारे घर में जिंजर भी easily available है, हनी भी थोड़ा बहुत पड़ा होता है। इसके अलावा मिल्क तो डेली बेसिस पे हम सभी यूज़ करते ही हैं। आई होप ये छोटी छोटी सी चीज़ें नुस्खे हमारे काम आए। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वी कैन शेयर विद आवर व्यूअर्स टू कीप देमसेल्व्स हेल्दी, जैसे कि आपकी हेयर ग्रोथ के लिए। हम अमूमन हम सभी को पता होता है, लेकिन ये डे टू डे लाइफ में हम इतना बिजी होते जा रहे हैं कि हमारे दिमाग से निकल जाता है। तो काम करते करते नेचुरल जो समाधान है समस्याओं की छोटी छोटी, वो हम इन नुस्खों से ठीक कर सकते हैं। किसी तरह के बड़े विकार के लिए डॉक्टर कंसल्टेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, क्योंकि दीज आर द नुस्खा जो कि कहीं हद तक बहुत इफ़ेक्टिव हैं, लेकिन बड़े विकार है या किसी तरह की बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं तो उसके लिए डॉक्टर का कंसल्टेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और दादी माँ के नुस्खे के साथ। तब तक के लिए सब्सक्राइब एंड शेयर, लाइक, थैंक यू।